ये स्पीकर सैमसंग 32 इंच की एलईडी टीवी का है, जो कि इसमें कुछ डिफरेंट टाइप के स्पीकर लगे हैं। जो कैबिनेट के अनुसार इसमें जो फिटिंग की है उसको हम आपको यहाँ पर दिखाएंगे। जैसे देखिए, ये स्पीकर फॉल्ट है। मान लीजिए दोनों स्पीकर का कोन यानी एक कॉर्नर जो है किनारे साइड का, ये फॉल्ट है। इससे जो है स्पीकर से आने वाली आवाज़ बहुत ही ख़राब, बहुत ही पुअर है। तो इसे हम चेंज करने के लिए आपको दिखाते हैं। इसका अलग से स्पीकर मिल जाता है मार्केट में, जो कि आपको केवल आगे से इसे ओपन कर लेना है स्पीकर को। और यहाँ स्पीकर लेने से पहले यहाँ पर देख लें जो इसका ओम और वाटेज है उसको इसी के अनुसार सेम मैचिंग का लगना चाहिए, जो कि मदरबोर्ड में उसकी जो आउटपुट होता है ऑडियो का, वो उसका इम्पीडेंस स्पीकर से मैच उसके ओम के अनुसार होता है और वाटेज के अनुसार। इसमें इस स्पीकर में डिफरेंस क्या है, इसमें देखिए दो मैग्नेट एक ही स्पीकर में लगे हुए हैं, यानी एक ही में दो स्पीकर आपको मिलेंगे। तो ये हो गया 4 स्पीकर, यानी दो दो करके एक में जो है दो स्पीकर और दो कॉइल इंटरनल लगे हुए हैं। तो इस प्रकार से ये डिज़ाइन किया गया स्पीकर है, जिसे आपको इसमें कनेक्शन करने होंगे। और वो कनेक्शन आपका जब ये नट इसके टाइट करेंगे तो वहाँ पे प्लस और माइनस यानी रेड और ब्लैक का वायर जो है उसे देखकर लगाने होंगे। जैसे यहाँ पर देखें, ये 6 ओम का 10 वाट का स्पीकर है। अब ये दो स्पीकर हैं लेकिन कनेक्शन एक ही होगा। वो कैसे होगा हम आगे इस वीडियो में दिखाते हैं। यहाँ पर देखें, जैसे इसको यानी इस स्क्रू को यहाँ पे खोल लेना है, चारों स्क्रू, और चारों स्क्रू खोलने के बाद कैसे लगाना है उसे आप आगे देखें। ये स्पीकर काफ़ी महंगे मिले हुए हैं। यहाँ पर आपको दिखा दें, ये स्पीकर मार्केट में 250 रुपये का एक मिला हुआ है, जो इसका प्राइस है एक का, यानी 250 रुपया एक का। तो दोनों पेयर का हुआ 500 रुपये। ये केवल स्पीकर का, जो कि ऐसे इसी तरीके से आगे यहाँ पे ये रेड वायर को, यानी जो ये मार्क दिया हुआ है रेड का, अब जैसे उस साइड में रेड था, अब इस रेड वायर को आप यहाँ पर कर दें, यानी पहले वो उस साइड में था, इसके डायरेक्शन को चेंज कर दें। यानी स्पीकर पे निशान जो बना हुआ है रेड का, यहाँ पे जैसे यहाँ पे बना हुआ है, इसमें उल्टा था, तो इसको आप यहाँ पे इस साइड में कर दें, क्योंकि कभी कभी ये डिफरेंस हो जाता है। और ये एक ओरिजिनल स्पीकर है।